With this positive thought, सपने चलो समझौता नहीं। वेलकम टू माय चैनल एवरीवन। सो आज है भाई मौसम बहुत अच्छा, और देखो कितने प्यारे से क्लाउड्स हो रहे हैं हमारे आसमान में और एक गुड वाइब्स दे रहे हैं। तो मैंने सोचा थोड़ा सा स्टडी स्ट्रेस कम हो और डे को अच्छा बनाने के लिए पहले थोड़ा नेचर वाइब्स ली जाए। और ये देखो, मैंने फिर इस प्लांट की वीडियो भी बना ली। वैसे कमेंट सेक्शन में मुझे बताना है किस चीज़ का प्लांट है। वैसे जब भी आप लोगों को, खासकर जब मुझे स्ट्रेस होता है, तो मैं क्या करती हूँ, सनसेट व्यू, नेचर व्यू, मतलब मुझे सबसे बेस्ट यही लगता है कि आप म्यूज़िक सुनो और नेचर की वाइब्स लो। और ये देखो, ये फ्लावर्स कितने प्यारे लग रहे हैं। आई मीन ठीक है, एग्ज़ाम क्वालिफाई नहीं होता है, इतनी सारी चीज़ें एक साथ मैनेज नहीं होती हैं, बहुत सारा स्ट्रेस हो जाता है, लेकिन पता क्या, नेचर हमारे लिए सबसे बेस्ट है। मतलब मेरे लिए तो सबसे बेस्ट। बस, और फिर क्या था, मैं लेकर आ गई फ्लावर। अब आप लोग ये मत सोचना कि मैं इसको तोड़ कर लाई हूँ, ओके। ऐसा कुछ नहीं है, ये खुद ही गिर गया था तो उसको मैं उठा लाई, और बस थोड़ा बहुत फिर मेरे दिमाग में कुछ क्रिएटिविटी जागी और मैं ये ख़राब पड़ा हुआ बल्ब लेके आई। मुझे लगा चलो आज थोड़ा सा इन्जॉय करते हैं। और ये देखो कि कलाकारी कलाकारी में मैंने अपने हाथों का क्या किया है। ऐसे करते करते मैंने इस बल्ब से बना दिया ये ब्यूटीफुल क्यूट सी इमेज। आई नो कि बहुत अच्छी नहीं है, लेकिन ठीक है, मैंने ट्राई किया है जस्ट टू मेकिंग पीस इन माई माइंड। और उसके पीछे मैंने थोड़े से मोटिवेशन वर्ड्स लिख दिए हैं, तो वो भी जस्ट अपने आप को याद दिलाने के लिए कि भाई यही मेरे टारगेट है। और ये देखो क्यूट तो लग रहा है ना। तो बस मुझे ना ऐसे पेंटिंग वगैरह करके इतना अच्छा लगा कि मैंने इसको रिकॉर्ड करना ही स्टार्ट कर दिया। और इस एन्जॉयमेंट के चक्कर में मैं भूल गई कि मुझे स्टडी भी करनी है। और ये देखो, यहाँ भी मैं इसका फ़ोटोशूट कर रही थी कि वाह, नेचर वाइब्स के साथ मेरी क्रिएटिविटी वाइब्स भी मैच हो जाए। वैसे क्यूट तो लग रहा था ये। तो फिर उसके बाद मैंने इसको अपने रूम में लगा दिया और बस थोड़ा बहुत इसके साथ प्लेइंग स्टार्ट कर दी कि चलो क्यूट तो है वैसे। अच्छा, कमेंट सेक्शन में बताना है कैसा लगा, ओके। सो अब फिर मुझे स्टार्ट आया कि अरे भाई स्टडी भी स्टार्ट कर देनी चाहिए, तो मैंने फटाफट से जो है अपना लैप, और क्योंकि एमएससी के एग्ज़ाम्स आने वाले थे तो मैंने स्टार्ट कर दी थोड़ी सी इंस्ट्रूमेंटल केमिस्ट्री की पढ़ाई। मैं एक्चुअली फ़िज़िकल ऑलरेडी पढ़ चुकी थी, थोड़े से मैंने मिडिवल हिस्ट्री और मॉडर्न हिस्ट्री के अपने शॉर्ट्स नोट को रिवाइज़ किया। फिर लास्ट में मैंने जीसी लियोंग को पढ़ा और कुछ इंपॉर्टेंट डिगीज़ और बैटल वगैरह के बारे में। सो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर और कमेंट ज़रूर कर देना। थैंक यू।